मैं फुटबॉल खेलने जा रहा। मैं नहीं जा रहा। मम्मी मैं जा रहा हूँ। मैं नहीं जा रहा। अरे यार बाहर जाना है। अरे पानी तो गिर रहा है। एक काम करता हूँ, जब तक टीवी देख लेता हूँ। आज भी है पानी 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 और तुम भी सानी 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 टिप टिप बरसा पानी पानी आ। यहाँ पे भी पानी पानी। पानी रे पानी तेरा रंग कैसा, जिसमें मिला दो लगे उस जैसा। एक बार घर आ, तेरे को बताता हूँ रंग कैसा। ये मौसम की बारिश, ये बारिश का पानी, ये पानी की बूंद। अबे यार, इसकी माँ का लैंडलाइन। काले मेघा पानी तो बरसा। ले पानी। आज छोटे भाई की शादी है, मस्त न्यू लुक में जाऊंगा। मम्मी बोल बुचरे, मेरे नए कपड़े कहाँ हैं? मुझे शादी में जाना है। ऊपर भाग रहे हैं, लेते आइयो। आओ ठीक है, ले आऊंगा। ये तो पिछली शादी पहन चुका हूँ। ये गीली है रे। ये क्या यार, मम्मी 2 दिन से सारे गीले कपड़े हैं। नंगा जाऊंगा क्या शादी में? तो चली जा, न्यू लुक हो जाएगा। अरे यार, बाढ़ में जाए शादी। खोलना फेसबुक। यार ये बारिश चैन से जीने नहीं देगा। The beat drops out.